गाइस लिटरली फट के 4x2 हो गई थी। हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल दी पंचायत वर्ल्ड और मैं हूँ आपका होस्ट सैफुल इस्लाम। तो आज का टॉपिक होने वाला है दी टकर साउंड और उसे आप 8D साउंड भी बोल सकते हैं। तो आज वो ही साउंड पे मैं जा रहा हूँ सुनने और आज का दिन हैलोवीन का डे है गाइस। और वो जो टकर साउंड है वो हॉरर वर्जन है और मुझे सजेस्ट किया है मेरे ब्रो लूसीफर ने। सो इसका भी यूट्यूब में एक चैनल है अयान अली, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर इसका भी जाकर आप वीडियोस देख सकते हो। अगर पसंद आए तो बच्चे को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और इसे भी ऐसे ही प्यार दीजिए जैसे आप लोग मुझे देते हो। तो आज मैं वही देने जा रहा हूँ आपको और आज मैं दूंगा विद दिस हेडफोन। ये हेडफोन का बेस और इसका डॉल्बी सराउंडिंग बहुत ही इनक्रेडिबल है। ये मैंने ऑनलाइन लिया था, अगर लिंक मिले मुझे तो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। तो हाय गाइस, जैसा कि आपने देखा कि मेरा छोटा ब्रो ने मुझे टक्कर चैलेंज दिया है, वो भी हॉरर वाला। तो ये रहा मेरा ब्लूटूथ हेडफोन और इसी से मैं चैलेंज कंप्लीट। सॉरी गाइस, वो वाला बैकग्राउंड साउंड आप इग्नोर करना। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने हेडफोन्स लगा लिया और उसे अपने कान में प्लग इन करता हूँ और वहाँ पे मेरा भाई रेडी है फ़ोन लेकर के। Are you ready bro? के लिए चल भाई, Are you ready? कसम से लिटरली फटने वाली है। चलो स्टार्ट। आवाज आ रही है? आवाज आ रही है? एक बात गाइस, आप इसे एक सेकंड रोक। ओके, रुक दिया। मेरी तो अभी फटने भाई, रुक 2 मिनट रुक। अरे रुक क्यों नहीं रही है यार? अबे रोकना बे। अच्छा रुक दिया। तो गाइस मैं एक डिस्क्लेमर देना भूल गया था कि अगर आपको हार्ट का प्रॉब्लम हो या फिर आपका हार्ट बहुत ही वीक हो तो आप प्लीज़ इस वीडियो को ना देखें क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही हानिकारक हो सकता है गाइस। तो अगर आपको बेस्ट एक्सपीरियंस करना है तो एक अच्छा क्वालिटी का हेडफोन नहीं आपको ये सुनाई देगा, अदरवाइज नहीं। तो ठीक है गाइस, चलिए सुनते हैं। लेकर आया रेडी ब्रो? अच्छा रेडी करता हूँ। हो रहा है? आवाज आ रहा है? हाँ ओके स्टार्ट हो चुका है। ओह, इसे बेस्ट एक्सपीरियंस करने के लिए अपने आइज क्लोज रखें। ओके सो गाइज, मैं अभी ये गेम को थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाता हूँ और मैं जाके करता हूँ कुछ नॉटी फन। ऐसा ना कर यार। आइज नहीं खोलना है। ये ऐसा मत कर यार। हम नहीं कर रहे। तुम चपत मार रहे हो। नहीं यार क्यों कर रहा है? कहाँ करेंगे? यहाँ पे खड़ा होकर है।
दिखाने वाले हैं। नहीं कर रहे यार, हम कुछ यहाँ पर खड़े होके कह रहे हैं, हम कैमरा के पास है। चुट के बंदा दूर है, चुट चुट। अरे हम कुछ नहीं कर रहे, हम यहीं पर खड़ा होकर है। सो गाइस अभी मैं पूरा मज़ा देने वाला हूँ तुम लोग को और इंटरटेन करने वाला हूँ। चुप रहो। Guys, look at her face, dude. Face देखो यार उसका। तुम बाल कहाँ? हम यहाँ कुछ कर रहे हैं, यहाँ पर खड़े होकर है। वीडियो पूरा हो जाएगा ना? यार मत करो ना, ऐसे ही बैठा हो, आ जाएगी। भाई हम यहाँ खड़े होकर है यार, हम लोग वहाँ पानी पीने गए थे, हम वहाँ पानी पीने गए थे। सुनाई नहीं आ रहा तो सही में। हम यहाँ पर है। कम में चुप रहे। गाइस लिटरली सिर्फ कुछ सुनाई नहीं दे रहे, कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। खत्म हो गया क्या? हाँ खत्म। ओके ओके डन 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 हो गया। गाइस लिटरली मेरे फटके 4x2 हो गई थी। ऊपर में से ये महाशय ने और ये छोटू, ये भी कुछ कम नहीं था, ये भी ऐसा। गाइस तुम लोग को ये पता है कि हम नहीं आ रहे थे यहाँ पर, हम वहाँ पर थे। पता है हम एक बार भी नहीं आया, हम एक बार भी नहीं आया, हम पानी पीने गए हुए थे। हम एक बार भी नहीं आया। जहाँ भी दिखा ना बहुत मार। हाँ ठीक है, लेकिन हम एक बार भी नहीं थे। पहली तो ये वीडियो बहुत ही खतरनाक थी और गाइस इसे आप लोग पूरा देखिएगा। फिर से स्टार्ट कर दिया तुम लोग यार, बहुत मार खाएगा। तो चलिए गाइस इस वीडियो को यही खत्म करते हैं। और लाइक सब्सक्राइब शेयर जल्दी जल्दी करके आप
आप लोगों को खुश करने के लिए ये कंटेंट मैंने बनाया जिसमें मेरी फट के 4x2। और तुम लोगों को मैं बताता हूँ भाई को हॉरर से बहुत डर लगता है। लिटरली मेरे को भूत से बहुत, मेरा भूत से बहुत फटता है भाई। तुम चुप रहा तुम साला तड़का मार रहा था। कुछ नहीं किया था। तो गाइस अरे कहना क्या चाहते हो? सो गाइस आपका वीडियो आई होप आपको अच्छा लगा होगा। सो बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तो मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब बाय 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 मत भूलना, पता है ना, सब्सक्राइब करना भूलना नहीं है आपको, सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय।